हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय चैनल संध्या और आज मम्मी के साथ में एक नया रेसिपी के साथ हम लोग आए हैं। उसको क्या बोलते, मसाला बोलते मम्मी, राइट? मसाला मसाला है। तो इसमें मतलब ठंड के दिन में स्पेशली ये बनता है। जोड़ों में दर्द रहता है, किसी भी तरीके का बॉडी जो पेन होता है तो उसमें ये बहुत फ़ायदा होता है। तो इसमें क्या क्या इस रेसिपी में क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए होता है वो अभी हम दिखाते हैं। अभी मम्मी के साइड कैमरा करके मम्मी सामान निकाल रही है। हाँ, तो मम्मी तुम सारा सामान निकाल ली? हाँ, सब निकाल दिए। क्या क्या पड़ता है इसमें, सामान बताओ। इसमें पहले तो हल्दी लिए हैं। हाँ, हल्दी कितना? एक कटोरी जितना है? कटोरी, हाँ। अच्छा, और हल्दी ज़्यादा मात्रा में रहता है। अच्छा। और उसके बाद में जीरा का पाउडर है। हाँ हाँ। ऐसे लोग गोटा जीरा भी फुला के मिक्सी में पीस सकते हैं। अच्छा। और अदरक है। हाँ। ये अदरक को छील के मिक्सी में पीस के, मतलब खूब सारा अदरक पड़ता है? हाँ, अदरक पड़ता है। अच्छा। ये सब तो कहने का मतलब इसमें हल्दी ज्यादा, उससे थोड़ा सा कम जीरा और अदरक बिल्कुल उतना ही जितना ये है, हल्दी है। हाँ, ओके। और एक उसके बाद में ड्राई फ्रूट्स सारा, ठीक है। काजू है, पिस्ता बादाम है। हाँ, जितना भी ड्राई फ्रूट्स हमारे पास है, किशमिश है। हाँ, सब फायदा करता है। दरदरा जैसा पीस लेना है, पीस लेने का है। ठीक है। यू भी खाना खा रहा है, बदमाशी देखो उसका। तो ये फिर घी लेना है, राइट? घी इतना, एक कटोरी घी और एक कटोरी गुड़। गुड़ क्या ऐसे ही वाला लेना है? गुड़ ढीका भी चलेगा, गोला वाला जो होता है वो भी चलेगा। और मीठा थोड़ा अपना पसंद का है, किसी को ज्यादा पसंद है तो थोड़ा ज्यादा गुड़ डाल के अच्छा मैंने लेने का है। पसंद है। और ये जो है जीरा और हल्दी, इसको थोड़ा पानी में 1 घंटा फुला देने का है। अच्छा, तो फुला के क्यों रखना चाहिए? इसलिए कि फुला हुआ रहता है तो अच्छा तैयार होता है। अच्छा, मतलब थोड़ा सा उसका क्वांटिटी डबल हो जाता है, मतलब अच्छे से खिलता है वो। भुंजाता भी अच्छा से है। भुंजाता भी है, ओके। भी अच्छा से है। हाँ हाँ। इसको करें तो हल्दी और जीरा दोनों को पानी में भिगो देना है। अच्छा, रुको, तुमको दूसरा चम्मच देते हैं हल्दी के लिए। तो ये वाला लो चम्मच, लो हल्दी के लिए अलग से। तो इसको जस्ट पेस्ट जैसा खाली मिला लेना, जैसा बना देना है। हाँ हाँ, पेस्ट जैसा। हाँ, सही बात है। कुछ देर छोड़ देने का है, फूल जाएगा। मतलब 1 घंटा के लिए छोड़ दिया जाएगा फूलने के लिए? फूलने के लिए छोड़ दो। ठीक है। अब हल्दी को करेंगे। उसके बाद फिर हल्दी को भी गीला करना है पानी में। यूवी को खाने तो नहीं मिलना है, राइट? इसको भी पेस्ट जैसा तैयार कर देने का है। बस इसको हल्दी को भी थोड़ा पेस्ट बना दिए। हाँ। और ऐसे चाहो तो गोटा हल्दी भी मिलता है। हाँ। उसको तोड़ के पानी में फुला दो और उसके बाद मिक्सी में पीस लो। हाँ, पीस हाँ। के और हलवा जैसा वो बन जाता है। हाँ हाँ। और उसके बाद पेस्ट तैयार होने के बाद में तब ओके, जैसे कि ये है। हाँ, अदरक को छील करके मम्मी पीस करके रख दी है पहले से ना। अदरक छील के इसको मिक्सी में तैयार कर लिए हैं। हाँ हाँ, ये अदरक हो गया पेस्ट। ठीक है। तो हल्दी, अदरक, जीरा, तीनों के एक घी है, एक घी डाल के और इसको खूब भूंजना है धीमा। तुरंत बनाना है? नहीं, अभी 1-1.5 घंटा छोड़ देंगे, उसके बाद तैयार करेंगे। अच्छा अच्छा, ठीक है। तो फिर तो फ्रेंड्स, अभी मम्मी सबको पानी उसमें डाल दिए, डाल करके छोड़ दी है जीरा में और हल्दी में। 1 से 1.5 घंटा वो फूलेगा, उसके बाद में मम्मी बनाएगी। तब तक के लिए बाय। हल्दी उसमें अच्छे से नहीं जा रहा था ना फ्रेंड्स, क्योंकि पानी डालते हैं उसका क्वांटिटी जस्ट डबल हो रहा है। तो मम्मी उसको अलग से बर्तन में डाल करके कर रही है। और ये जो है ना, जो बादाम सब है, काजू, किशमिश, सबका ना दरदरा हम पाउडर तैयार कर ले रहे हैं और सबको एक साथ में डाल करके कर लेंगे, ताकि उसमें खाने टाइम में क्रंची फ्लेवर अच्छा सा लगता है ना मम्मी? तो हम बना करके रख दे रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये जितना भी ड्राई फ्रूट्स था उसका हम दरदरा पीस लिए हैं, दरदरा, ताकि वो क्रंची फ्लेवर भी आए माउथ में। अगर आपको लगता है कि बच्चे नहीं पसंद करते हैं तो इसको बिल्कुल आप पाउडर, फाइन पाउडर भी कर सकते हैं।
और इसको थोड़ा किशमिश को हल्का हल्का ही दरदरा किया गया। अब यहाँ पे पैन गरम हो रहा है और मम्मी उसमें घी डाल के बनाएगी। मम्मी नहा धोआ के रेडी होकर के आ गई है बनाने के लिए। डालो डालो। ये टेम्परेचर अभी कितना रखे हैं हम लोग इस पर? 250 के आसपास का टेम्परेचर मेंटेन कर रहे हैं। घी अब इसमें घी गर्म हो गया। हाँ, हल्दी का जो पेस्ट बनाए हैं ये सब इसमें डाल रहे हैं। अच्छा, इसका टेम्परेचर ठीक है ना कि कम करना है? ठीक है। अच्छा, उसके बाद जीरा वाला पेस्ट डालना है। फूलने से इसका क्वांटिटी डबल हो गया है। और उसके बाद में अदरक का पेस्ट, हाँ, सब डालते जाना इसी टाइम में। हाँ, सब इसी में डाल के इसको धीरे धीरे अच्छा से लाल करके भूनना। अच्छा, मध्यम आंच रखेंगे और मध्यम आंच में इसको भूनते रहना है। ठीक है, सारा मिक्स हो गया है और इसको धीमा आंच पे चलाया जा रहा है। लगता है इसमें थोड़ा और घी पड़ेगा। अच्छा, डाल दो, थोड़ा और डाल दो। ये भुनाते हुए 10 मिनट हो चुका है। 10 मिनट हो चुका फ्रेंड्स। अब मम्मी को लग रहा है घी थोड़ा और डालना है। अंदाज़ा लेना रहता है तो घी थोड़ा और पड़ना है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बन रहा है, काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में। तो ये है। और इसमें ना सबसे बड़ा चीज़ ये, हम बना करके बगैर फ्रीज में रखे भी हम 1 महीना तक रख सकते हैं इसको। लेकिन अगर हम चाहें फ्रिज में रख करके 3 से 4 महीना तक हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना मम्मी? हाँ, आराम से। 3 से 4 महीना तक हम इस्तेमाल कर सकते हैं। बीच में 15-20 दिन में एक बार फिर से भून दे तो और अच्छा रहेगा। अच्छा अच्छा अच्छा, एक चीज़ ये भी तो बताओ सबको कि इसमें सरसों तेल डालने से क्या होता है और किसके लिए है वैसा वाला? वो जो जिसको बच्चा होता है ना, जैसे परसौती, हाँ, उसमें अगर तेल डाल के बनाया जाता है तो उसका हड्डी मजबूत। अच्छा, परसौती वाला को बहुत फायदा करता है। मतलब बच्चा जिनको हो गया है उसके ठीक बाद। हाँ, उसके बाद तो उसमें सरसों तेल डाल के बनाने से परसौती खाते उसका हड्डी मजबूत। हाँ, तो कहने का मतलब ये जब बनेगा तो उसमें थोड़ा सा आधा कटोरी जितना लोग तेल भी डाल देते हैं। सरसों तेल हड्डी को मजबूत करता है, इसीलिए वैसा बनाया जाता है। बहुत फायदा करता है परसौती का। हाँ, और इसमें तब मेथी भी डाल सकते हैं ना हम लोग उस टाइम, वैसा अगर बना रहे। तो ये तो हम लोग सिर्फ, चूँकि यहाँ ठंड बहुत होता है, बहुत माइनस में चला जाता है टेम्परेचर, तो इसलिए हम लोगों को ये भूनते भूनते ना आधा घंटा हो चुका है। और जैसे जैसे ये भुना रहा है ना, आप देखिएगा साइड साइड से घी छोड़ने लगा है। ये साइड साइड से घी छोड़ रहा है, इसका मतलब कि वो अच्छे से भुना गया है। घी उतना मात्रा में पड़ा है। हाँ हाँ, तो घी हम लोग बीच में और 1 कटोरी डाल देते, क्योंकि घी इसमें अच्छे से पड़ना है। उसी के चलते ही ये लंबा समय तक ख़राब नहीं होता, इसको हम रख पाते हैं। अब इसमें ना गुड़ डालेंगे, इसमें घी ये डाल देना, गुड़। तो ये हमारे पास जो पाउडर फॉर्म में है गुड़, वो डाल रहे हैं। आपके पास में ढेला वाला गुड़ जो भी है वो डालें। हाँ, उसको पानी में नहीं डालिएगा, क्योंकि इस समय ये जो मसाला है पूरी तरह से भुनाया हुआ है, इसमें पानी का कोई भी अंश नहीं है। तो पानी का अंश बिल्कुल नहीं होना है, तो गुड़ को पानी में बिल्कुल ही भिगोना नहीं है। ये जैसे जैसे मेल्ट होगा ना, वैसे वैसे ही ये गीला होने लगेगा। और इसी टाइम में डालना मम्मी ड्राई फ्रूट्स। हाँ, उसको भी डाल दो, ड्राई फ्रूट डाल दो। अच्छा, और 2-4 डब अपने करने लगेगा। हाँ, 2-4 मिनट गुड़ पिघल जाएगा। अच्छा, उसके बाद में तो ये जो भी हम ड्राई फ्रूट्स को दरदरा पीस के रखे थे, आपके पास जो भी है, ज़रूरी नहीं है कि हम जो दिखाए हैं वही डालना। आपके पास काजू है, किशमिश नहीं है, या फिर छुहाड़ा है, या फिर गरी जो होता है ना सूखा वाला नारियल, वो भी आप डाल सकते हैं। जो भी आपके पास होता है आप वो डालिए। और चूँकि इसमें हल्दी इतना ज़्यादा है और अदरक है, जिसके चलते सपोज़ ठंड के दिनों में बच्चों को बहुत खांसी हो रही है और तब भी ठीक नहीं हो रहा है, तो 1 चम्मच दे दीजिए खाने के लिए, बहुत फ़ायदा करता है। हड्डियों को तो असर करता ही करता है।
तो इसलिए नियम से ठंड के दिनों में स्पेशली जो लोग बच्चे हैं या फिर जो बूढ़े हैं स्पेशली जिनको हड्डियों की दर्द शुरू हो जाती है ठंड के दिनों में, तो उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है ये। अब तैयार हो गया, तैयार हो गया। हाँ तैयार हो, इसको बंद कर दे। तो इसका वायर निकाल देते हैं। ये मेरा चूल्हा बड़ा अच्छा है, इसमें अलग से कुछ भी हीटर वगैरह लगाने का ज़रूरत नहीं। ये बर्तन खुद में चूल्हा है, खुद में बर्तन है। तो अभी ये मम्मी इसको छोड़ देगी ठंडा होने के लिए, उसके बाद में खा करके टेस्ट हम बताएंगे कैसा बना है। तुम खाओगे कि हम खाएंगे, कौन खाएगा? खाओ, तुम्हें खाओ, फायदा तो सबको करेगा। ठीक है, अब तुमको दे। नहीं तुम खाओ। अच्छा, तो ये इतना क्वांटिटी एक बार के लिए बच्चों को देने के लिए काफी है, और बड़ों को जस्ट इसका डबल क्वांटिटी ले लेने का है। दिन में एक बार खाने का है, और ठंड में कुछ नहीं होगा, कोई बदन दर्द नहीं होगा, कोई भी हड्डी का दर्द नहीं होगा, सर्दी खांसी है तो वो चला जाएगा। बच्चों को स्पेशली देने का है। नो डाउट थोड़ा सा अदरक है तो एक फ्लेवर, बिटर फ्लेवर बच्चों को लगे, शायद हम लोग को नहीं लगता है, तो वो शायद आनाकानी करे, लेकिन खिलाएं उसको ज़रूर, क्योंकि बहुत फायदेमंद है ये। तो खाकर देखो। बहुत अच्छा बना मम्मी, बहुत ही अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत ही टेस्टी। क्योंकि गुड़ पड़ा है इसमें। अगर आपको लगता है कि आपको और मीठा चाहिए तो आप गुड़ ज़्यादा डाल दीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसलिए, और ये हम बहुत दिन से मिस कर रहे थे, क्योंकि जब घर पे थे तो मम्मी के हाथ का बना हुआ खाए हुए हैं, और ये ज़माने के बाद में हमारे घर पे भी बना, क्योंकि मम्मी हमारे घर पे हैं, तो इसलिए हमारे घर पे भी बना और हम भी इंजॉय कर पा रहे हैं इसको। और आप भी ज़रूर बनाएं। अगर आपको रेसिपी अच्छा लगा तो मेरे चैनल संडे और आपको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और वीडियो को सारे फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करें। बाय बाय।